हेलो गाइस, वेलकम बैक टू दी माय चैनल बीएम ब्लॉग्स। तो आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं बुलेट लॉन्ग पंजाब वीएस इंदौरी का साउंड कंपैरिजन। तो आज आप चलो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए दिखाते हैं आपको सिनेमैटिक्स। गाइस इंदौरी बड़े माउथ वाला, और ये है लॉन्ग पंजाब बड़े माउथ वाला। बोल। तो चलिए आपको सुनाता हूँ इन दोनों का साउंड। चलिए दोस्तों, ये देखते हैं इसका साउंड। ये इंदौरी हमने फिट कर दिया है। अभी आप कमेंट में साउंड सुन के बताना कौन सा आपको अच्छा लगा। गो। पहले आपने सुना वो था इंदौरी। तो अभी आपको मैं, ये मेरा पर्सनल फेवरेट साइलेंसर है जो लगाने जा रहा हूँ मैं, लॉन्ग पंजाब बड़े मुंह वाला। तो चलो इसको फिट करके साउंड सुनाता हूँ आपको। गो। बराबर ने चौजे। बोल। चलिए तो आपको सुनाता हूँ लॉन्ग पंजाब बड़े मुंह वाले का साउंड। तो गाइज आपने देख ही लिया होगा दोनों साइलेंसर का साउंड। तो अभी आपको कौन सा साइलेंसर का साउंड अच्छा लगा वो कमेंट सेक्शन में लिख के मत भूलना। तो अभी आपको कोई भी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो मेरे को ज़रूर कमेंट में लिख के बताना, और लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना।